देख रहे हो ना, समय पे टीका न लगवाने का नतीजा ये हाल होता है। इसलिए समय समय पे टीके लगाएं और अपने बच्चों को ऐसे कारनामे करने से बचाएं। मुझे पीने का शौक नहीं, वाह भाई वाह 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 वाह, पीता हूँ गम भुलाने को। वाह भाई वाह वाह वाह, का सही चल रहे हो गुरु, चलो। जिंगा लाला ओ ओ, जिंगा लाला ओ ओ, जिंगा लाला। अरे बस कर और था बन। Eight hours later. आज भी बारिश नहीं हुई। तो जैसा कि आप वीडियो देख चुके हैं, अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। घंटा दब जाना चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए। देखो उंगली में चोट लगा ली है वीडियो बनाने के चक्कर में, तुम्हारे लिए बनाई सिर्फ स्पेशल। बस मुझे बस छाता उड़ रहा है, देख लो। बस घंटे दबाई देना।